हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल आस्ताना ऑटोमोबाइल। देखिए, आज हमारे पास एक एक्सल 100 आई है। इसकी साउंड इतना बिगड़ा हुआ है, इसकी टाइमिंग चेंज इतनी बहुत ज़्यादा साउंड हो रही है कि इसका साउंड बहुत ज़्यादा बिगड़ चुका है। ये से उनकी आवाज़ आ रही है, और देखिए टाइमिंग चेंज की भी बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है। आप समय पर ध्यान रखें, क्योंकि टाइमिंग चेंज छोटी छोटी प्रॉब्लम की वजह से क्या कि वो साउंड बिगड़ जाता है और बाद में इंजन खुल पाता है। इंजन खुलने का रीज़न यही रहता है, अगर समय पर ध्यान नहीं देते और समय पर ऑयल चेंज नहीं कर पाते, इसी कारण की दिक्कत आ जाती है।